बस बैठने का मौका मिला, नहीं तो लोग तो उठ नहीं रहे थे। अब मैंने कहा चलो मेरी वीडियो बनाओ, मैंने कितनी बनानी है, आप भी थोड़ा कष्ट करें। तो मैं बैठी हूँ, मज़े से रिलैक्स कर रही हूँ। और देखिए नज़ारा आ रहा है, इतनी ठंडी हवा चल रही है और इतना मज़ा आ रहा है। और ये कृष्ण दासी को मैंने ज़रा काम पे लगाया, ज़रा बनाओ ज़रा वीडियो। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, क्या हाल है आपका। देखिए ऐसे मैं सुबह सुबह कभी नहीं उठती हूँ, लेकिन आज इसने मुझे बोला कि अगर सुबह सुबह का नज़ारा देखना है तो चलो आज सुबह। कहाँ पे देखिए आप सुबह सुबह का नज़ारा, पहाड़ों पे रात को फ्रेश स्नोफॉल हुआ है। देखिए कितना सुंदर और मनमोहक दृश्य है ये, देखिए। तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे। देखिए सुबह सुबह आज मैंने हिम्मत करके कोशिश की है कि मैं आपको यहाँ का नज़ारा दिखा सकूँ। और देखिए पहाड़ों पे भी आज शायद रात की स्नोफॉल फ्रेश ही हुई है और बादल भी हैं। और मैंने सोचा आज मैं भी थोड़ा सा नज़ारा ले लूँ, 2 दिन के लिए और हूँ यहाँ पे, तो आपको भी थोड़ा नज़ारा दिखा दूँ। प्यार शायद तो होके आई नहीं, मैं ऐसे ही उठ के जैसे थी वैसे ही मैं इस वीडियो मेरी कृष्ण दासी बना रही है, तो उसने ही मुझे उठाया। पहले मैंने सोचा रहने देती, फिर मैंने कहा क्या पता ये मौका मिले ना मिले, तो थोड़ा कर लो हिम्मत, जी लो थोड़ी ज़िंदगी। इसलिए आज मैं आपको शाम का व्यू तो आपने कल देखा ही था, आज मैं आपको सुबह का व्यू दिखाने लाई हूँ यहाँ पे। देखिए दिखाइए आप सुबह का व्यू कितना सुंदर है, कितना अच्छा है। ये चीज़ें हमें सिटी में नहीं मिलती है, इसलिए हम ले लेते हैं कभी कभी थोड़ी मतलब सुकून के लिए कि चलो टाइम तो आजकल किसी के पास है नहीं है। फिर भी मुझे वैसे नींद बड़ी प्यारी, लेकिन फर्स्ट टाइम मैंने इतना अपने आप को क्या कष्ट नहीं दिया, मुझे थोड़ा ऐसे कि लगा कि सारी थी उठूँ नहीं उठूँ, लेकिन फिर मैंने हिम्मत करके उठी गई। मैंने कहा चलो आज थोड़ा सा आपके साथ शेयर करते हैं ये सुबह सुबह का नज़ारा, वो भी कहाँ का, ठाकुरद्वारा पालमपुर का। चलो आगे मिलते हैं। हरि बोल, हरि बोल। देखिए क्या नज़ारे, चीज़ों को मिस कर लिया, देखिए है ना क्या सुंदर। ये चाय के बागान और मैं और ये कृष्ण दासी। हरे कृष्णा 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 हरे, हाँ हरे राम। ये आपको बस अपनी हरे हरे। श्लोक ही सुनाई, शक्ल नहीं दिखाएगी आपकी। देखिए पक्षियों की चहचहाहट कितनी सुंदर, देखिए भिन्न भिन्न पक्षियों की आवाज़ें आपको सुनाई दे रही होंगी सुबह सुबह। कितना मज़ा आता है ना, शहरों में तो बस गाड़ियों की आवाज़ें ही सुनाई देती हैं, बट यहाँ पे देखिए पक्षियों की आवाज़ें अलग अलग मज़ेदार। क्या सुंदर मनमोहक जानलेवा दृश्य है, भयंकर वाले सुबह सुबह के। इसने मुझे ट्रैक सूट पहना दिया, लेकिन अब मुझे गर्मी लग रही है। मैंने सोचा सुबह सुबह ठंड होगी ज़्यादा, वैसी वाली नहीं है, भयंकर वाली नहीं है। चलो फिर भी अच्छा लग रहा है सुबह सुबह यहाँ आके। कृष्ण दासी के संग घूमने का मौका मिल रहा है, हमें घूम लेते हैं थोड़ा। हमारे उधर तो गाड़ियों का, इधर पक्षियों की चहचहाहट सुनाई दे रही है, हमारे उधर सिर्फ गाड़ियों का शोर और कुछ नहीं।
आज का दिन कैसे स्पेंड करेंगे हम। आज तो शुरुआत तो बहुत अच्छी हुई है सुबह सुबह, तो आगे जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे आपके साथ हम जुड़ते जाएंगे हम क्या क्या कर रहे हैं। बस एक सस्पेंस आपको पूरे इस पालमपुर के सीरीज में मिलेगा। वो कौन है? वो हमारी कृष्ण दासी जी। हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, राधे राधे। राधे राधे। हाँ, ये आपको सिर्फ अपनी आवाज, मुझे कल कह रही थी मेरी सूरज यहाँ से निकलता है इधर से निकलता है आपका। हाँ, कल मैंने आपको सनसेट दिखाया था, सनराइज भी होने वाला है बट अभी हुआ नहीं क्योंकि बादल है ना। सूरज और पहाड़ों पे भी देखो बादल की छाया पड़ रही है तो वो इतने साफ नहीं दिख रहे हैं। कृष्णदास जी ने कह रही थी आप हमारी शक्ल मत दिखाइए, मैं भजन गाऊंगी आवाज़ सुनाई। मैंने कहा शक्ल नहीं दिखानी तो आवाज़ की सुनानी है आपने। मतलबी लोग, मैंने कहा मतलबी वाली क्या बात है भाई, आप शक्ल दिखाइए ना, आवाज़ तो आवाज़ से क्या पता चलेगा। लोगों को चाहिए फेस, आवाज़ नहीं चाहिए आपकी। जैसे लोग कहते हैं ना हमें नौकरी चाहिए नौकरी, ऐसे ही लोगों को फेस रिवील चाहिए आपका, ना कि आपकी आवाज़। आवाज़ आप जैसे मर्जी वो टोन शोन डाल के चेंज कर सकती है। कोई हल्का ही आंगने थोड़ा ना आपकी जो आवाज़ लोग पहचान जाएंगे भाई ये हल्का ही आंगने की आवाज़ है। ठीक है, पिछले कितने सुंदर फूल लगे हैं छत पे। सैर करने गए थे तब तो सूरज का नज़ारा दिखा नहीं, बादल थे। अब थोड़ा दिखना शुरू हुआ कि देखिए सनराइज बादलों के बीच में से सनराइज। बीच में तारे आ रहे हैं, बादल सूरज को ढक रहे हैं, निकलने नहीं दे रहे बेचारे को। देखिए बच्चे जा रहे हैं स्कूल और अभी इनकी मस्ती शुरू हो गई है। देखो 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 देखो, इनकी गाड़ी अभी आई नहीं है, गाड़ी का वेट कर रहे हैं। और नीचे है कृष्णदासी। और कृष्णदासी देखो ये लाइमलाइट में आने के बिना रह नहीं सकती है। ऐसे कहती है मेरा मुंह मत लाओ, लेकिन कोई मूवमेंट छोड़ती नहीं है। कृष्णदासी का बहुत बड़ा सस्पेंस बनने वाला है। ये अभी हम खड़े हैं पिज़्ज़ा पार्टी शाम को, ये पता नहीं कौन है बीच में दोनों, और ये हम पिज़्ज़ा पार्टी कर रहे हैं। ला पिज़्ज़ा से अलग अलग प्रकार के पिज़्ज़ा हैं, ये कॉर्न है, इसको बंद कर दीजिए प्लीज़। ये पता नहीं कौन सा, ये कौन सा, ये अनियन है, प्याज वाला है। हाय हाय, वो कैप्सिकम वो अनियन होगा। और ये हमने अलग अलग चीज़ें रखी क्योंकि इन्होंने मिक्स करके दे दी सब कुछ। तो अभी हम थोड़ी देर में पार्टी शार्टी करने वाले हैं। यहाँ पे पार्टी शार्टी करेंगे हम यहाँ पे, और कोल्ड ड्रिंक वगैरह पियेंगे। पार्टी पार्टी कोल्ड ड्रिंक एंड चिप्स। चलो ठीक है, बाद में मिलते हैं।